everyone. Welcome to the next episode of Placement Diaries. I'm Shubhangi Sati, a BTech CSE third year student, also serving as photography head at UPS CSA. Today we have Mr. Rohit Sharma, also the secretary at UPS CSA with us. Sir, would you please like to introduce yourself? Okay. So I'll introduce myself first of all. My name is Rohit Sharma. I'm currently serving as the secretary of operations at UPS CSA. I was in my second year when I joined CSA for the first time as a core committee member in public relations committee. So post that, after a tenure of 1 year, I was promoted to the public relations head. Then after 1 year, I am currently now the secretary of operations. So yeah, it's been really beautiful and something that I'll cherish forever. A beautiful journey with CSA till now. So what position you're holding, like which company you're placed in? I'm currently placed in ZS Associates as Business Technical Solution Associate. So that's, that's my professional introduction too. Okay. What was an unexpected skill you developed during your college years that turned out to be surprisingly useful in your career? Unexpected skill that I would say, presentation skills, and also I would say my leadership skills. Now I am confused ki ye pehle se thi mere mein ya I have developed them over the years. Okay. Kyunki school mein all we never got any chances, you know. School mein kam chances milte hain hame leadership ke ya presentation skills ke. College mein aake, you know, we had those major projects and all, and during our sixth semester subject hi pura presentation based tha. So mid sem aur end sem nahi the uske. So that was the case. So I think those skills I really developed, maybe I developed leadership skill ek ho sakta hai pehle se ho mere mein, but yeah, presentation skill I would say I have developed over the time throughout my college journey. Okay, so we'll move on to the next question. What would you prioritize? How do you prioritize and manage your time efficiently when handling multiple tasks or projects simultaneously? Can you share some example from your professional experiences? A very basic technique is, you know, prioritizing your task. बहुत ही अंडर एस्टिमेटेड काइंड ऑफ स्टेटमेंट है कि प्रायोरिटाइज योर टास्क. बहुत लोग कहते हैं कि काम को पहले प्रायोरिटाइज कर लो एंड ऑल एक्सेट्रा एक्सेट्रा, बट या इक्वली वेरी यूजफुल. ठीक है, आपका जो भी काम है, सपोज आई हैव 5 to 6 नंबर ऑफ टास्क दैट आई हैव टू परफॉर्म इन सर्टेन नंबर ऑफ आवर्स और से माई ऑफिस आवर्स. सो आई फर्स्ट लुक कि what's the one task जो मेरे को ज़्यादा time लेगा, या we can say जो urgent है. ठीक है, तो in professional terms हमें deadlines होती हैं, very strict deadlines हैं, वो feasible नहीं होती क्योंकि they are also in respect with the clients and stakeholders as well. So yeah, prioritizing your task and looking to what needs to be done first is very important. तो उस केस में अगर देखें आप व्हाट ऑल थिंग्स यू डू, ठीक है, यू कैन आल्सो टेक हेल्प अलोंग वे फ्रॉम योर फ्रेंड्स और योर कलीग्स एंड ऑल. ठीक है, कि कोलैबोरेटिवली वर्क, दैट्स हाउ मे बी आई कंप्लीट माय टास्क ऑन टाइम. ओके, सो will you like to share what was a mistake you made during your journey? What did you learn from it? And how did you use that experience to improve your future performance? During my college journey or the placement journey? Both. Yeah, both. Okay. Mistake, I would say. As I look around, what I have noticed is people around me, and mostly all of them, they were mainly focused on the last step. ठीक है,
मैं एक एग्जांपल देता हूँ, जैसे सपोज कोई कंपनी आई है और प्रोसेस चल रहा है हमारा, तो रैदर देन फोकसिंग ऑन व्हाट इज द नेक्स्ट स्टेप, वो देखते हैं कि यार इंटरव्यू का पहले पढ़ लेते हैं, वो दैट इज नॉट नेसेसरी. ठीक है, what needs to be done is to prepare next round. अगर तुम्हारा next round aptitude है, तो तुम अभी से interview का पढ़ के क्या करोगे? तुम aptitude के थोड़े concepts अपने brush up कर लो, क्योंकि बहुत कम time होता है, बहुत you know, बहुत crunch करना पड़ता है time इधर उधर online test में. तो वो एक चीज थी जो मैं notice कर रहा था आसपास while our placement journey, कि जो अब जैसे next step GD है, तो अगर चलो टेस्ट हो गया तो दे थिंक कि मैं इंटरव्यू तक तो हो ही जाएगा. सडनली द कंपनी सेज कि अब जीडी राउंड है, तो जीडी राउंड प्रिपेयर करने के लिए वो नहीं सोचते उतना, दे थिंक कि इंटरव्यू का पढ़ लो पहले. और मैंने अपने केस में अगर मैं अपना एग्जांपल शेयर करूं, तो मैंने ऑनेस्टली मैंने इंटरव्यू का कुछ नहीं पढ़ा था. मतलब मेरी जो भी नॉलेज थी, जो मेरे सबकॉन्शियस में जितना स्टोर था, मैं वही लेके इंटरव्यू में पहुंच गया था, क्योंकि हमें उतना टाइम नहीं मिला था. वो सेम डे में प्रोसेस हुआ था सारा. तो और 3-4 टेस्ट हुए थे शायद जीएस के, इफ आई एम नॉट रॉन्ग. एक टेस्ट हो गया था पहले, उसके बाद 2 टेस्ट हमारे हुए 1 महीने बाद. सो सुबह 7 बजे एक हमारा टेस्ट था, देन वो ओवर हुआ 8 बजे के आसपास, 9 बजे उसका रिजल्ट आया, तो 9 बजे एक और टेस्ट था. अब जो 9 बजे वाला टेस्ट था, उसमें मेरे को आई वॉजंट श्योर कि मेरा होगा या नहीं होगा, क्योंकि मेरा एक क्वेश्चन उसमें रह गया था. उसमें MCQ थे, एक SQL क्वेरी थी और एक कोड था. मेरी 2 SQL क्वेरी थी, सॉरी, तो मेरी एक SQL क्वेरी रह गई थी. टाइम मैनेजमेंट से मतलब मैं थोड़ा कन्फ्यूज हो गया था उनके उसमें ना, जो प्लेटफॉर्म था, तो वो स्विच मैं नहीं हो पा रहा था अच्छे से, कुछ नेटवर्क कंस्ट्रेंट थे. तो मेरे को लग रहा था नहीं होगा उसमें, मतलब एक क्वेरी नहीं चली, तो ऐसा हम अज्यूम कर लेते हैं कि यार मतलब क्वेरी है तो क्वेरी और कोड तो चलना चाहिए, तब हो गया था. तो मैं बस एक वॉक के लिए चला गया, अरे इसमें नहीं हो रहा, चलो घूम के आता हूँ. मैं घूम के आया, फिर उसका रिजल्ट आ गया, तो फॉर्चुनेटली आई वॉज शॉर्टलिस्टेड. तो फिर हमारे पास बिल्कुल टाइम नहीं था, मेरे पास तो बिल्कुल नहीं था इंटरव्यू के लिए पढ़ने के लिए. हार्डली 1 घंटे के अंदर हो गया होगा, तो उतने में तो मैं बस शर्ट अरेंज कर पाया. शर्ट अरेंज और लैपटॉप देख रहा था मैं, तो पढ़ने का मेरे को बिल्कुल टाइम नहीं लगा. तो वो एक लर्निंग है कि रैदर देन फोकसिंग ऑन, अब आप गूगल मैप यूज करते हो तो यू लुक फॉर द नेक्स्ट टर्न, राइट? यू डोंट लुक फॉर द डेस्टिनेशन इमीडिएटली. तो दैट वॉज अ प्रॉब्लम दैट आई सॉ अराउंड माई सेल्फ. Okay, that was a really good advice. So, can I ask what was an unusual interview question you encountered during your placement process and how you tackled it? Mera to pura interview hi unusual tha, kyunki that guy with due respect, that guy literally मतलब पूरे कंप्यूटर साइंस के करिकुलम में 4 साल में जो भी चीज़ हो सकती है, हर एक चीज़ उसने मेरे से पूछी है. हर एक चीज़ अराउंड 1 hour 1 hour 15 minutes मेरा इंटरव्यू चला था. कुछ नहीं छोड़ा उसा, उस बंदे ने कुछ नहीं छोड़ा, उसने सब पूछा मेरे से. मैं आई एम फ्रॉम CCVT बैकग्राउंड, वो क्लियर है, वो मेरे रेज्यूमे में एविडेंट है, मैंने अपने इंट्रोडक्शन में भी बोला है. वो मेरे से AI पूछ रहा है. He went into artificial intelligence and all. वो डेटा साइंस में आ गया. तो वहां से फिर मेरे को उसे डाइवर्ट करना पड़ा. ठीक है, बट द गुड पार्ट वॉज आई वॉज वेरी लकी, फॉर्चुनेट, कुछ जो भी आप कहेंगे, कि मेरे आई न्यू समथिंग अबाउट एवरीथिंग. तो मेरे को हर चीज का एक आइडिया था. मेरे को पता था डेटा साइंस क्या होता है, मेरे को पता था आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या होता है, मेरे को पता है मशीन लर्निंग क्या होता है, बाओ क्या होता है. हर चीज़ का मेरे को इन डेप्थ अगर नहीं है तो सरफेस लेवल पे मेरे को सब चीज़ की नॉलेज थी. तो लकीली मैंने वो एनकाउंटर किया, मैंने उनको बोला कि सर
what I know is this, what I'm putting in front of you, but I'm not from this background, और मेरा वो उतना skill set नहीं है, मैं CCVT background से हूँ, cloud computing is what my specialization is, तो he understood, but still, you know, these kind of thing, they usually happen in an interview, where the interviewer is going to check your calmness, okay, how calm the other person is, how, you know, how does he or she maintains his or her composure during the interview, ठीक है, मैं समझता हूँ मेरी जगह कोई और होता, तो वो मतलब बहुत मुश्किल होता उसके लिए, ठीक है, क्योंकि people do panic in such kind of situations where one after the other you are asked something जो तुम्हें बिल्कुल आइडिया नहीं है, ठीक है, अब मैं CCVT बैकग्राउंड से, मेरे से AI में कोई पूछता ही रहेगा, तो एक पॉइंट पे आके तो मैं भी मतलब मेरा भी खत्म ही हो जाएगी जितनी भी नॉलेज है, क्योंकि उसमें मेरे को उतनी नॉलेज नहीं है, सरफेस लेवल तक था, मैंने बता दिया, तो हाँ, दिस वॉज समथिंग वेरी अनयूजुअल दैट हैपेंड ड्यूरिंग द इंटरव्यू, बट हाँ, कामली कंपोजली, बट वन थिंग दैट हेल्प मी वॉज कि आई न्यू समथिंग अबाउट एवरीथिंग, तो वो मैं अच्छे से डिलीवर कर पाया उनको, एंड देन आई टोल्ड हिम कि सर ऐसे ऐसे है, सो ही वॉज अंडरस्टैंडिंग ऑफ दैट टू. That's a good advice though. Sir, can you share your experience with internship and as if how you secure them and how would you advise students seeking the meaningful internship opportunities right now? First, ki aap, according to me, somebody else might have a different view on this. Jo company aapke college mein aa rahi hai, first focus on them. ठीक है, और उसमें भी सब पे फोकस नहीं करना है, ठीक है, कि हाँ हमें पता है माइक्रोसॉफ्ट आएगी तो मैं ऑप्टम के लिए नहीं पढ़ूंगा, या मैं और फलाने फलाने एक्स वाई जी कंपनी के लिए नहीं पढ़ूंगा, मैं माइक्रोसॉफ्ट के लिए पढ़ूंगा, ये यार मेरे हिसाब से ये गलत है, ठीक है, आप माइक्रोसॉफ्ट के लिए, गूगल के लिए, ZS के लिए, बारक्लेस के लिए नहीं पढ़ते, आप खुद के लिए पढ़ते हो, ठीक है, और आपको एक अपॉर्चुनिटी चाहिए, कहीं भी मिल जाए, ठीक है, इट इज गुड कि यू आर एमिंग फॉर माइक्रोसॉफ्ट, बट यू कैन नॉट निग्लेक्ट कि जो और भी अपॉर्चुनिटीज हैं, ठीक है, क्योंकि ऐसे बहुत बच्चे हैं जिनके पास वो अपॉर्चुनिटीज भी नहीं है. आई हैड अ बैकलॉग इन 6 सेमेस्टर, जो कि बहुत डेंजरस है, 6 सेमेस्टर में बैकलॉग नहीं होनी चाहिए, मेरी थी ड्यू टू सम रीजन, जिसमें मेरा हाथ बहुत कम था, मैं अपनी बैकलॉग में इन्वॉल्व नहीं था, हार्डली 10% मेरा रोल था, 90% मेरा रोल नहीं था, यू ऑल आर स्मार्ट टू अंडरस्टैंड व्हाट आई एम ट्राइंग टू से, तो उसमें क्या हुआ, शुरू में प्लेसमेंट वीक में जब मास रिक्रूटर आए थे अपने, DXC आई थी, एसेंचर थी, स्नाइडर इलेक्ट्रिक आई थी, Veritas थी. I wasn't allowed to sit in the processes, क्योंकि हमारा जो रिजल्ट था वो SRE से क्लियर नहीं हुआ था. Although I cleared supplementary, तो वहाँ से वो रिजल्ट, क्योंकि CSO में नहीं आया था, तो CSO में हमारे अभी भी हम NC students थे, हमारा backlog थी, हमें बैठने नहीं दे रहे थे वो, तो it was like कि खाना है मेरे सामने और मेरे हाथ बांधे हुए किसी ने, तो मैं खा भी नहीं सकता खाना. सो उसके इसमें अगर देखो तो लुक, तो हाँ, तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको जो कंपनीज आ रही हैं आपको सब पे फोकस करना है, ऐसा नहीं है कि आप बाकियों को छोड़ दो, क्योंकि अनफॉर्चुनेटली अगर फॉर 0.00001% माइक्रोसॉफ्ट में नहीं हुआ, या जिस भी कंपनी में आप एम कर रहे थे XYZ उसमें नहीं हुआ, ये वो कंपनी ही नहीं आई और आपने बाकी छोड़ दी, देन व्हाट, फिर आप कहाँ जाएंगे? सो इट्स वेरी नेसेसरी टू यू नो नेवर मिस एन अपॉर्चुनिटी. सेकेंडली, आप ऑफ कैंपस अप्लाई करें, ऑफ कैंपस यू सी बहुत सारे पोर्टल्स हैं, इंटर्नशाला है, अनस्टॉप है, आप जाओ, एन नंबर ऑफ वो हैं, बट अगेन लुक, इंटर्नशिप्स
jobs, employment, these all are a very tiny bit, you know, of your life. Your life shouldn't revolve around jobs and internships. ठीक है, ये life के goal नहीं होने चाहिए किसी के भी, मैं समझता हूँ. हो सकता है इंटर्नशिप ना मिले, मतलब आई हैव सीन, मतलब जो पीपल हु आर वेरी गुड इन एकेडमिक्स उनको इंटर्नशिप नहीं मिली थी उतनी अच्छी, उनको मास में करनी पड़ी या इधर उधर कहीं, यू नो, रेफरेंसेस अगर उनको मिले तो वहाँ करनी पड़ी थी, बट स्टिल दे गॉट अ वेरी गुड प्लेसमेंट. ठीक है, इंटर्नशिप डू प्ले रोल, बट हाँ अगर आप में स्किल है तो वो इंटर्नशिप को आप निगलेक्ट कर सकते हो, आप उसको साइड कर सकते हो. करिकुलम में मैंडेटरी है तो वो करनी पड़ती है, कहीं ना कहीं से हो जाती है. बट मेरा मेन फोकस ये है कि डोंट मेक देम अ गोल ऑफ योर लाइफ. ठीक है, वो बहुत छोटा पार्ट है लाइफ का. ठीक है, होता है, होता है, नहीं होता, नहीं होता. इवन इफ यू गेट नथिंग यू गेट एक्सपीरियंस, राइट? सो यू डोंट, यू आर इन अ विन विन सिचुएशन. लूज तो होता ही नहीं. मैं ऑनेस्टली मैं थोड़ा आई वॉज इन टू स्पोर्ट्स एंड ऑल, कभी कुछ खेलता था मैं, तो मैं या तो जीतता हूँ या मैं सीखता हूँ, मैं हारता नहीं हूँ. हारने से कुछ नहीं होगा, आप बैठे रहो लेके उसको. तो या सबकी अपनी अपनी जर्नी है. ठीक है, मतलब डोंट थिंक कि यू आर लेफ्ट बिहाइंड. ठीक है, वो कंपैरिजन किसी दूसरे से आप करोगे तो उसका कोई मतलब नहीं है कि अरे यार वो तो, उसकी तो CGPA मेरे से कम थी, उसकी इंटर्नशिप कैसे लगी, वो सब बातों का कोई फायदा नहीं है. 100 मार्क्स का एग्जाम है. अगर आपका दोस्त 100 में से 90 ला रहा है तो आपके लिए 10 मार्क्स नहीं बचे हैं, आपके पास भी पूरे 100 मार्क्स हैं. आप अपने do what you are supposed to do as an individual first. So you what role did mentors play in your journey, and how your studies actively how can student actively seek for mentorship opportunities? Yaar mentor to mera honestly koi mentor tha nahi as such college mein. I had a few of faculties who know me. उनसे we used to take help. ठीक है, वो भी guide करते थे. We used to, अगर subject faculty आपकी तो वो class में आपके सबको guide करेगी. But नहीं तो आप कभी भी जाइए. Faculty तो मतलब बहुत supportive थे. सौरभ शानुसार हो गए, अविता मैम हो गई, अंबिका अग्रवाल मैम है. So, ये सारी फैकल्टीज थी जो पर्सनली जानती थी मेरे को या और जिन्हें मैं जानता था. तो दे यूज टू हेल्प अलॉट. मतलब वो बताते थे कि क्योंकि हमारा फर्स्ट टाइम प्लेसमेंट सीजन है ना, उनको तो 10 साल हो गए ये सब देखते देखते. तो उनको हर दे नो नर्व्स ऑफ ईच एंड एवरी कंपनी दैट इज गोइंग टू कम टू द कैंपस. तो उनको सबका पता है कि किसका क्या टेस्टिंग है या किसका इंटरव्यू क्या होता है. सो हाँ यार, मेंटोर तो ऐसा सच मेरा कोई था नहीं, बट नेसेसरी हो सकता है फॉर सम पीपल, नेसेसरी नहीं भी हो सकता फॉर अदर्स. मेरे को नेसेसरी नहीं था, बट ठीक है, मे बी देयर सम स्टूडेंट हु यू नो वाज नॉट एबल टू कीप अप टू द पेस एंड ऑल, उसको मेंटोर हो सकता है, उसको लगे कि हाँ मेरे को आई नीड समवन टू यू नो पुश मी टू डू व्हाट नीड्स टू बी डन. या ओके सो सर, द नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट वाज अ स्पेसिफिक प्रोजेक्ट और इंटर्नशिप दैट हैड अ प्रोफाउंड इंपैक्ट ऑन योर स्किल डेवलपमेंट एंड व्हाट लेसंस डिड यू लर्न फ्रॉम दैट एक्सपीरियंस? एक प्रोजेक्ट मैंने किया था माइनर टू में, विच वॉज रिलेटेड टू ब्लॉक चेन. दो वी वरंट एबल टू कम्प्लीट इट ड्यू टू द लैक ऑफ डेटा सेट, क्योंकि दैट वॉज अ वेरी यूनिक आइडिया. आई मीन ऐसा कुछ हुआ था नहीं. समहाउ इट केम टू आवर माइंड एंड वी इम्प्लीमेंटेड इट. आई गेस 50-60% वी वर एबल टू इम्प्लीमेंट, बट या ड्यू टू लैक ऑफ द डेटा सेट दैट वॉज अवेलेबल एंड द रिसोर्सेज we weren't able to complete it, but हाँ एक उस पर हमने रिसर्च पेपर लिखा था. तो उससे मेरे को आई गॉट टू लर्न ब्लॉक चेन. अब वेब डेवलपमेंट है, आई नेवर स्टडीड वेब डेवलपमेंट फ्रॉम एनी कोर्स और यूट्यूब चैनल.
दो तीन प्रोजेक्ट मैंने करे थे, उनसे ही मैं वेब डेवलपमेंट सीखा है, HTML, CSS, JavaScript, पता चल गया कि हाउ यू नो हाउ थिंग्स वर्क एट द बैक एंड, हाउ इज द डेटाबेस कनेक्शन एंड ऑल. सो हाँ, दोज प्रोजेक्ट वो ठीक थे. देन मैंने एक जगह इंटर्नशिप करी थी, क्लाउड इंटर्न था मैं. वहाँ पे आई यूज टू गेट AWS पे मेजर काम होता था वहाँ पे, तो देयर आई गॉट टू लर्न AWS इन टू वेरी डेप्थ. वहाँ से मेरे को थोड़ी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, नॉट AI, मशीन लर्निंग, आई वुड से मशीन लर्निंग मेरे को वहाँ से थोड़ी थोड़ी समझ में आई. पाइथन में आपके मॉडल्स कैसे ट्रेन होते हैं, कैसे बनते हैं, वही अगेन ऑन द सर्फेस लेवल, डीपली उतना नहीं हो पाता उसके लिए, तो आपको टाइम ज़्यादा देना पड़ेगा. बट या सर्फेस लेवल पे यू गेट टू लर्न दीज थिंग्स. ओके, सो सर मूविंग फॉरवर्ड टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, कैन यू ब्रीफ अबाउट फ्यू इम्पॉर्टेंट थिंग्स दैट वन शुड कीप इन माइंड व्हेन एंटरिंग इन देयर फोर्थ ईयर? ओके, वेरी वाइटल थिंग इज टू रियलाइज व्हाट इज फॉर यू एंड व्हाट्स नॉट. ठीक है, अब इसका मतलब ये हुआ कि जैसे मेरे को रियलाइज हो गया था कि कोडिंग इज नॉट माय फोर्टे. ठीक है, आई वाज लकी इनफ टू रियलाइज दिस एट अ वेरी अर्ली स्टेज. दो आई वाज एबल टू डू कोडिंग, बट आई एम नॉट द काइंड ऑफ पर्सन हु कैन सिट फॉर 4 hours लुकिंग इनटू द स्क्रीन एंड कोडिंग. वो मेरे से नहीं होगा, वो कर ही नहीं सकता मैं. आई वॉज वेरी, वो अपने जो फैकल्टी जो मेरे को बात करते थे, तो मैंने उनको भी क्लियरली बोल दिया था. मैं कहा सर मैम कोडिंग मेरे से नहीं हो सकती, मैं कर लेता हूँ वो अलग बात है, बट मैं उसको एज अ प्रोफेशन नहीं कर सकता. ठीक है, मैं 9 to 5 में कोडिंग नहीं कर सकता क्यूबिकल में बैठ के, क्योंकि लुक अब मेरे को कंसेप्ट सारे पता थे. इंटरव्यू में मेरे साथ एक और स्ट्रेंज चीज हुई. ही आस्क्ड मी समथिंग अबाउट स्टैक का कोई कोड था, सो ही टोल्ड मी टू इम्प्लीमेंट इट. आई ट्राइड, बट कुछ मेरे से मिस हो गया शायद, तो मैं वो नहीं कोड नहीं चला, मतलब तो वो कोड इम्प्लीमेंट नहीं कर पाया मैं. सो मेरे दिमाग में आइडिया आया कि मैं इसको कंसेप्ट तो बता ही देता हूँ. तो मैंने उस बंदे को कंसेप्ट बता दिए. मैं कहा सर देखो मैं ये कर रहा था, मैं जैसे इम्प्लीमेंट कर रहा था वो तो मैंने बता ही दिया, मैंने उसको दो और तरीके बता दिए. मैं कहा ये ऐसे और ऐसे भी हो सकता है, मैं नहीं कर पाऊँगा. मैं बहुत क्लियरली मैंने बोल दिया, मैं कहा ये ऐसे ऐसे हो सकता है, तो ऐसे और ऐसे भी हो सकता है. तो मतलब वही है कि कंसेप्ट मेरे को पता है कि ऐसे होती है, मैं कर लेता हूँ बेसिक लेवल इंटरमीडिएट लेवल, बट वो एज अ प्रोफेशन मैं नहीं ले सकता. तो रियलाइजिंग कि ठीक है, ज़रूरी नहीं है, आप कह सकते हैं कि कोडिंग बहुत ज़रूरी हो सकती है प्लेसमेंट एंड ऑल के लिए. हाँ ज़रूरी है, वो तो मैं एग्री करूँगा उस पॉइंट पे, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. ठीक है, क्योंकि बेसिक लेवल तो अगर कोई 5 LPA का CTC लेके भी आएगी कोई कंपनी, वो भी पूछेगी, वो भी आपसे एरे तो करवा के ही जाएंगे वो कम से कम, उसके नीचे तो वो भी नहीं मानेंगे. तो वो ज़रूरी तो है, बट और मेरा जो प्लेसमेंट हुआ, मैं तो उसमें भी आई एम वेरी लकी कि ZS में आई डोंट हैव अ टेक रोल, इट इज़ अ नॉन टेक रोल रिलेटेड टू बिजनेस एनालिस्ट एंड ऑल. सो वहाँ भी मैं बहुत फॉर्चुनेट मानता हूँ खुद को, बट मेरे को वो रियलाइज बहुत जल्दी हो गया था कि कोडिंग मेरे बस की नहीं है, इट इज़ नॉट माई फोर्टे. और अब मैं देखता था, आई वॉज सीइंग पीपल अराउंड मी, दे यूज टू कोड लाइक क्रेजी, एंड आई यूज टू जस्ट सिट एंड वॉच लाइक ओके. सो एक इम्पल्स तो मेरे अंदर भी होता था कि यार अगर मतलब कोडिंग नहीं हो रही, सो ऐसा तो नहीं प्लेसमेंट ना हो, बट हाँ इट प्लेज अ रोल, कोडिंग प्लेज अ रोल इन प्लेसमेंट, बट आपको बेसिक तो करनी ही पड़ेगी. आप आगे जाके आप किसी भी उसमें जाइए, रोल में जाइए, नॉन टेक रिलेटेड में जाइए,
आई एम सॉरी, डिड आई मिस योर क्वेश्चन? कहीं और चला गया क्या मैं? इट वॉज अ एडवाइस लाइक यू वुड लाइक टू गिव टू अ फोर्थ ईयर स्टूडेंट. हाँ, तो एक तो ये हो गया कि आपको रियलाइज करना है कि आप किस फील्ड में जा सकते हैं, किस फील्ड में नहीं जा सकते हैं, उसके अकॉर्डिंगली आप अपनी कंपनीज टारगेट कर सकते हैं. मैंने ऐसे ZS कोई टारगेट नहीं करी थी, क्योंकि ZS वॉज दी वेरी फर्स्ट कंपनी जो हमारा बैकलॉग क्लियर होने के बाद जिसमें मैं एलिजिबल हो पाया था, दैट वॉज वेरी फर्स्ट कंपनी एंड आई एम लकी इनफ, फॉर्चुनेट इनफ कि आई गॉट सेलेक्टेड इन दैट ओनली. तो फर्स्टली तो ये, सेकेंडली बेसिक लेवल आपसे हर कोई पूछेगा, ठीक है, दैट व्हाट आई सेड कि तो वाइल एंटरिंग योर फोर्थ ईयर आपके पास टाइम होता है, सेमेस्टर ब्रेक होता है, फिर समर ब्रेक आता है जून जुलाई, उसमें आप अपने बेसिक पढ़िए, बेसिक पढ़िए, आप DBMS हो गया, ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया, नेटवर्किंग हो गया, ओके कोडिंग के कंसेप्ट, अगर ठीक है, मेनी पीपल डू कॉम्पिटिटिव कोडिंग एंड ऑल, वेरी नाइस वेरी नाइस, बट दैट वोंट गारंटी योर जॉब. Honestly, competitive coding won't guarantee your job. It's good. I mean, अगर किसी को अच्छा लगता है, if someone likes to do coding, if it's something that excites them, then why not? Yes. हाँ, तो मतलब इसमें भी वो point आ सकता है कि everyone has a different journey again. So मेरे को coding नहीं आती थी या मैं coding नहीं करता था, तो I had a different path to choose. So never think ki you are left behind and always ek aur point very important, always keep your eyes and ears open, be very open to learning and adaptation. Pata nahi kab kahan kya cheez aap sun le, seekh le, padh le aur wo kahan aapko kaam aa jaye, wo kuch nahi keh sakte, theek hai. To internship maine kari thi jahan pe machine learning tha, wahan se maine jo machine learning seekha wo mere ko 1.5 saal baad jaake placement process interview में मेरे को काम आया. So yeah, that's a point. And also throughout your BTech journey, first year, second year, third year, maintain a very strong networking in the professional environment, you know, through LinkedIn and all, through your seniors, super seniors, maintain a very strong networking. वो बहुत help करेगा आपको through getting referrals. If not referrals, then वो आपको बता सकते हैं, यू कैन चूज देम एज योर मेंटर, एज मेंटर एज वेल, कि व्हाट टू डू एंड व्हाट नॉट. सो या दैट्स इट. ओके, सो मूविंग फॉरवर्ड टू द लास्ट क्वेश्चन, इफ यू वुड चूज अ फिक्शनल कैरेक्टर और एनीवन एज योर मेंटर ड्यूरिंग कॉलेज, हु इट वुड बी एंड व्हाई? ओके, fictional character as my mentor, I would choose as professor from Money Heist. I was fascinated by that guy, the amount of brain that he uses for even a tiny bit. वो मेरे को बहुत excite करता है, और मैं थोड़ा उसी type का बंदा हूँ. मैं मतलब छोटी छोटी चीज़ में थोड़ा, मतलब मेरे को ऐसा लगता, मेरे को बोला मेरे friends ने कि तुम ज़्यादा दिमाग लगा देते हो, तुम मतलब जितनी जरूरत होती नहीं है उससे ज्यादा तुम उसमें अपना इंटेलेक्ट या वो डाल देते हो. तो वो आई थिंक मतलब मी एंड हिम वुड बी अ वेरी ग्रेट कंपैटिबिलिटी, विल हैव विल बी हिल बी अ ग्रेट कंपेनियन टू मी. काफी ज्यादा यूज हो सकता है हमारे सेरिब्रम का. दैट आई थिंक या द वे You all know him. I'm sure you have seen Money Heist and what he does there. Oof. Yeah. My God. Okay. So, thank you, sir. It was a nice time with you. Thank you so much. Lovely.